अरे यार, 90% लोग क्यों नहीं जानते एटीएम से जो आवाज आती है वो किसकी है। जब भी तुम एटीएम से पैसे निकालते हो ना, तो एक आवाज सुनाई देती है। क्या वो मशीन की आवाज है या किसी इंसान की? सच्चाई तो ये है कि वो आवाज एक कमाल की टेक्नोलॉजी है जिसे टेक्स्ट टू स्पीच कहते हैं। इसका काम है तुम्हें तुम्हारे ट्रांजैक्शन की पूरी जानकारी देना और ये पक्का करना कि सब ठीक ठाक हो रहा है। ये आवाज एक सॉफ्टवेयर बनाता है और हर एटीएम में अलग हो सकती है। तो अगली बार जब एटीएम जाओ तो ध्यान से सुनना, क्योंकि ये आवाजें टेक्नोलॉजी का जादू है। नट